देखिए आज मेरी मम्मा घर पे ही मंचूरियन बना दिया। मम्मा एक बार जो भी चीज देख लेती हैं बस उनको पता रहना चाहिए इसमें क्या क्या डलता है, वो घर पे बना देती है ना मम्मा। दोस्तों देखिए ये कब से जिद कर रही है कि मम्मी मम्मा घर पर बनाओ मंचूरियन बनाओ मंचूरियन बनाओ, नहीं तो दुकान लेके चलो दुकान लेके चलो। जो बनाई हुआ आइटम तो ब्लॉग में दिखाई हूँ, शॉर्ट में तो नहीं दिख रहा है, लेकिन दोस्तों देखिए बहुत ज्यादा से शेयर करिए और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।